राम राम भाई सारे ने। कल हमने इसकी सारी वायरिंग खोली थी, तो मास्टर है रेनॉल्ट का मास्टर, ये सारी वायरिंग खोल दी थी, सारे पार्ट खोल दिए फ्रंट के। तो नया इंजन आ गया है। जो दिक्कत थी यहाँ पे ब्लॉक टूट गया था, दिखावेंगे भाई। यो इंजन है जो हमने खोला है, यहाँ से इसने रास्ता बना लिया है, जो बाहर आ गई है कनेक्टिंग रोड। तो अब इसके सारे पार्ट खोल के उस पर लगाने हैं। गियर बॉक्स खोल दिया है, इसके बाद सारे पार्ट खोल लेंगे इसके। ठीक, इसके बाद देखेंगे इसमें, इसको बना देंगे इस जैसा।